आकाशरू सुभिला प्रचंड शब्द बालेश्वर आकाश रे प्रचंड शब्द सुभिला दुईथर सुभिला प्रचंड शब्द दोहलिबा परे घरर कबाट झरका प्रचंड शब्द रे लोक माने छानिया होइछंती शब्दर कारण अस्पष्ट रहिछि। बालेश्वर आकाश रे प्रचंड शब्द सुभिछि छानिया करिछि ए प्रचंड शब्द और दुईथर ए शब्द समस्तक निकट रे शुणा जाइछि समस्तक कान को शुभिछि। घरर कबाट दोहलिछि झरका दोहलिछि आसपत्र दोहलिछि ए सूचना बालेश्वर आसुछि छानिया करिछि ए प्रचंड शब्द। ये चित्र सीधासलख सीसीटीवी कैमेरा रे कैद होइथिबा ये चित्र सीधासलख आमे आपनकु देखौछु किबळी भावरे प्रचंड शब्द रे घर दोहलिछि प्रचंड शब्द सुनी लोक माने छानिया हेइछंती। राजकिशोर बेहरा प्रतिनिधि आम सहित फोन लाइन रे जोड़ी होइछंती। राजकिशोर कोन प्रकृत रे से शब्द जाहाकु नै लोक माने छानिया देखो अविनाश जो से शब्द है मु घर भितर थी से शब्द रू जना पड़ा जे कबाट दोहली जाइला झरका गुड़िक शब्द करथिला एवं दुई थर से शब्द लगातार भाव दुई थर से शब्द होती तो कहीं से शब्द है से विषय मुझे खबर नौली विभिन्न स्थान में आम फोन करूँ कथा हो समस्ते कहते से शब्द शुणी से समय आकाश में प्रबल बेगर अंधारिया हो आकाश हे तो वर्षार घड़घड़ी शब्द होता है कि दुई थर लगातार भाव जेहेतु दुई थर शब्द होती तो केवल घड़घड़ी शब्द बोली कहीं कहूना समस्त अनुमान कर चांदीपुर क्षेपणास्त्र घाटी पाखे अच्छी परीक्षा केन्द्र पाखे अच्छी तो समस्त भावुं प्राय ताहा ही होता कि जो आम कर्तृपक्ष सहित आईटीआर कर्तृपक्ष सहित आलोचना कलु कहवा कथा था सेमती कौन परीक्षा निरीक्षा आज कराई मिजाइल जो एभली शब्द हम तो कौन से शब्द है तार किसी स्पष्ट कारण जना पड़ना कि लोक मैंने छानिया हो जाते एत बड़ शब्द कहीं से शब्द कौटू आसला तो लेकिन लोक मान भर निश्चित भाव आशंका रही आउ गोटे कथा होता है जेहेतु कलईकुंडा पाखे अच्छी पश्चिमबंगर कलईकुंडा रही एयरपोर्ट रही जो एयरफोर्स जो घाटी रही कलईकुंडा से कलईकुंडार अनेक समय ट्रेनी मैंने जो मैंने कि जेट विमान तालीम नौ था एक्सपर्ट जो पायलट मैंने अच्छा से जाती उड़े था आकाश में जिते से वायुमंडल भीतर को प्रवेश करता से गोटे एयर बूम सृष्टि होता है हे तो ताहा आशंका कर सन्देह कर कि विषय कौन स्पष्ट सूचना बर्तमान सुधा मिल पार ना किंतु मुझे भिजुआल देखा आपको से भिजुआल गोटे घर सीसीटीवी थिला से सीसीटीवी रे भिजुआल जना पड़ी हली जाइए लगातार भाव देखा तो दुई थर भी हली तो से जना पड़ी ये कौ शब्द जो हली कि आउ कौन अच्छी बर्तमान सुधा स्पष्ट हो पार प्रशासन तरफ किसी स्पष्ट आसी कि राजकिशोर नहीं बर्तमान सुधा प्रशासन तरफ कौन कहुए नहीं कारण विषय किसी कहुए नहीं कि शब्द विषय किसी कहुए नहीं तो ये शब्द जदिव जिला प्रशासन एमरजेंसी विभाग या बुझा कथा तो एमरजेंसी विभाग पाखे विषय कौन खबर नहीं तो किसी जना पड़ना जे शब्द टी कौटू आसला कौ भली शब्द ये शब्द द्वारा कौन क्षति होती कि नहीं से विषय बर्तमान सुधा कौन से स्पष्ट चित्र आसपार नहीं। अविनाश अनेक अनेक धन्यवाद राजकिशोर आपण विस्तृत आलोचना प्रतिनिधि राजकिशोर बेहरा थिले चित्र भी आम आपको देखौलु ये सीसीटीवी रे कैद होइतिबा एक चित्र जो घर एवं जी ए कैमेरा उत्तोलन करिसेंती से कैमेरा भी हली चित्र सामना को आसुछि सीसीटीवी।